हेलो फ्रेंड्स, मैं जुलकर आप लोग का स्वागत करता हूँ अपने चैनल लव फॉर नेचर। और आज का हमारा टॉपिक है रोज़ प्लांट अपडेट आफ्टर 45 डेज ऑफ प्रूनिंग। जी हाँ, देख सकते हैं मुझे रोज़ प्लांट की प्रूनिंग के पूरे 45 डेज हो चुके हैं। मात्र 1.5 महीने में देख सकते हैं काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ चल रही है। मैंने 1.5 महीने पहले इसकी प्रूनिंग किए थे और प्रूनिंग का आपको लोग साथ वीडियो भी मैंने शेयर किया था। और देख सकते हैं मात्र 1.5 महीने में काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ चल रही है। और अब देख सकते हैं फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। काफ़ी देख सकते हैं बड़े बड़े साइज़ की इसमें फ्लावरिंग हो रही है और काफ़ी ये खूबसूरत दिख रहा है। देख सकते हैं मेरे सभी प्लांट्स भी देख सकते हैं कितने सारे देख सकते हैं बढ़ रहा है और सभी खिल रहे हैं। काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है। रोज़ प्लांट का जो मेनली फ्लावरिंग का सीज़न होता है वो दिसंबर, जनवरी और फरवरी रहता है। ये 3 महीना में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती है और पूरे साल भी होती है, लेकिन उतनी क्वांटिटी में नहीं होती है। 3 महीना में काफ़ी अच्छी इसमें ग्रोथ भी होती है, साथ साथ काफ़ी अच्छी इसमें फ्लावरिंग भी देखने को मिलता है। तो ऐसे में आप लोग क्या कर सकते हैं, इसमें थोड़ा सा इसमें वर्मी कंपोस्ट या कार्डन कंपोस्ट का मिक्सर ऐड कर सकते हैं। वो आप लोग को बस 15 से 20 दिन में थोड़ा सा 1 मुट्ठी ऐड करना है। और साथ ही साथ आप लोग होममेड लिक्विड फर्टिलाइज़र वगैरह भी दे सकते हैं वंस इन अ वीक। तो लिक्विड फर्टिलाइज़र में मैं आप लोग सजेस्ट करूंगा आप लोग लेमन पील फर्टिलाइज़र या फिर ऑरेंज पील फर्टिलाइज़र अपने रोज़ प्लांट को फीड कीजिए। वंस इन अ वीक ही आप लोग को देना है। तो ऐसे में क्या होगा कि लेमन पील और जो ऑरेंज पील होता है वो रोज़ प्लांट के सॉइल को एसिडिक बनाता है। और जैसा कि आप लोग भी जानते हैं कि रोज़ प्लांट को एसिडिक सॉइल काफ़ी अच्छा लगता है और इसकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छे से होगी। तो आप लोग वंस इन अ वीक आप लोग लेमन पील या ऑरेंज पील दिया कीजिए फर्टिलाइज़र इसमें। और आप लोग 15 से 20 दिन में थोड़ा सा कार्बन कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट का मिक्सर ऐड कीजिए। ये आप लोग को पूरा विंटर सीजन ऐड करना है रोज़ प्लांट में, तभी इसमें काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग होगी। रोज़ प्लांट पे इंसेक्ट्स वगैरह सबका भी अटैक दिखा देता है, मिली बैग्स का और एफर्ट्स वगैरह का। तो ऐसे में आप लोग क्या कर सकते हैं इसमें कि आप लोग इसमें तो आप लोग इस समय क्या कर सकते हैं, इसमें नीम स्प्रे वगैरह कर सकते हैं वंस इन अ वीक आप लोग दीजिए। अगर आप लोग वंस इन अ वीक नहीं स्प्रे कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, आप लोग 10 से 15 दिन में एक बार तो आप लोग को स्प्रे काफ़ी अच्छे से करना है। कोई भी आप लोग पेस्टिसाइड स्प्रे कर सकते हैं। तो ऐसे में इनकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी चलती रहेगी और कोई भी इंसेक्ट्स का इस पर अटैक नहीं होगा। तो नीम स्प्रे काफ़ी आसानी से घर पर भी बन जाता है। और आप लोग नीम स्प्रे किस तरह घर पे बना सकते हैं उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप लोग वहाँ जाके देख लीजिएगा। अब चलिए वाटरिंग पे बात करते हैं। वाटरिंग आप लोग क्या करना है, इस समय सॉयल सरफेस रोज़ प्लांट का आप लोग चेक करके वाटरिंग दीजिएगा। तो मैं आप लोग सजेस्ट करूंगा कि आप लोग हर अल्टर डेज पे वाटरिंग कर सकते हैं। या तो आप लोग चेक कर लीजिए, अगर इसमें लगे कि सॉयल सरफेस आप लोग को ड्राई फील हो तभी वाटरिंग कीजिएगा, वरना आप लोग इस समय वाटरिंग नहीं कीजिएगा। जब मान लीजिए सॉयल सरफेस पूरा देख सकते हैं मेरा गीला, ये कल परसों मैंने देख सकते हैं 2 दिन पहले से वाटरिंग काफ़ी अच्छे से की थी और अब तक मैंने इसे वाटरिंग नहीं की है। तो इस तरह अगर आप लोग सॉयल सरफेस पूरा देख सकते हैं गीला हो तो ऐसे में आप लोग वाटरिंग अपने रोज़ प्लांट को नहीं कीजिएगा। उसे थोड़ा ड्राई होने दे तभी इसे वाटरिंग कीजिएगा आप लोग। क्योंकि विंटर सीजन में क्या होता है कि हमारे रोज़ प्लांट पे देख सकते हैं काफ़ी सारे ड्यू देख सकते हैं पहले से ही जो स्नो देख सकते हैं ड्यू हमारे रोज़ प्लांट पे सुबह सुबह होता है, तो उसी ओर से इसका काम चल जाता है। और सनलाइट की अगर बात की जाए तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि रोज़ प्लांट एक सन लविंग प्लांट है। तो ऐसे में आप लोग क्या कीजिए, इसे जितनी ज़्यादा से ज़्यादा सनलाइट प्रोवाइड कर सके उतनी अच्छी इसकी ग्रोथ होगी। तो आप लोग इसे ऐसी जगह रखिए जहाँ काफ़ी अच्छे से डायरेक्ट सनलाइट आती है, कम से मिनिमम 5 to 6 आवर तो आनी ही चाहिए, तभी इनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छे से होगी। देख सकते हैं मेरा रोज़ प्लांट देख सकते हैं अभी पूरे कम्प्लीटली देख सकते हैं नहीं खिला है। जब खिल जाएगा तो कुछ इस तरह दिखता है काफ़ी बड़ा। ये देख सकते हैं 4-5 दिन पहले ही खिला था, फिर भी अभी देख सकते हैं स्टेबल है। और देख सकते हैं लगभग सभी मेरे रोज़ प्लांट खिल रहे हैं। देख सकते हैं कि ये भी देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से। और इस प्लांट के मैंने आप लोग साथ प्रूनिंग करके वीडियो आप लोग साथ शेयर किया, तो देख सकते हैं आप लोग काफ़ी सारे इसमें बर्ड आए हैं। देख सकते हैं आप लोग, देख सकते हैं काफ़ी सारे ब्रांचेस भी निकले हैं और काफ़ी खूबसूरत सा ये लुक दे रहा है। और रोज़ प्लांट से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियोस होंगे मैं सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग वहाँ जाके चेक कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर हमारे चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं प्लांट से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोग ले लाता हूँ। फिर मिलेंगे नए टॉपिक साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।